भाई अगर आपकी वर्कशॉप है तो उसका बेस्ट पार्ट क्या होता है, आपके पास अगर लग्जरी कार आती है ऐसी कुछ Q7 2022 मॉडल है, कस्टमर की शानदार गाड़ी है, 34,000 चली हुई है मात्र, बहुत बढ़िया चलती है गाड़ी। भाई इसको डिलीवरी देने जाने में इसकी जो ड्राइव क्वालिटी का आनंद मिलता है ना, वो अलग ही है। ठीक है। और भाई रोड व्यू तो है ही शानदार। तो बताना अगर किसी को समझ आए कि मैं कहाँ पर हूँ, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और ये गाड़ी आपको कैसी लगी ये भी ज़रूर बताना। ठीक है, चलो बस इसमें इतना ही था, चलते हैं।